wrong. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Hayya 'ala salaam. Hayya 'ala salaam. على الفلاح هيا على الفلاح Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillahi Rabbil Alameen
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے حالات زندگی کے ذکر میں مانعین زکوٰۃ کے متعلق آپ کے خیالات اور ان کے ساتھ سلوک کا ذکر ہو رہا تھا. اس بارے میں مزید تاریخ طبری میں یوں بیان ہوا ہے، اسد اور غطفان اور طے قبائل طلحہ بن خویلد، جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا، اس کے ہاتھ پر اکٹھے ہو گئے سوائے چند خاص لوگوں کے. قبیلہ اسد کے لوگ سمیرہ کے مقام پر جمع ہوئے. سمیرہ جو ہے یہ قوم عاد کے ایک شخص کے نام پر اس مقام کا نام رکھا گیا ہے، اور یہ مکے کے راستے پر مقام ہے. اس علاقے کے ارد گرد سیاہ رنگ کے پہاڑ ہیں، جن کی وجہ سے اس کا یہ نام رکھا گیا ہے. فزارہ اور غطفان کے لوگ اپنے حلیفوں کے ساتھ طیبہ کے جنوب میں جمع ہوئے. طے اپنے علاقے کی سرحد پر جمع ہوئے. ثعلبہ بن سعد اور مرہ اور عبس میں سے ان کے حمایتی ربذہ کے مقام ابرک میں جمع ہوئے. ربذہ بھی تین دن کی مسافت مدینہ کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے. ابرک الزبدہ قبیلہ بنو زبیان کی جگہوں میں سے تھی. بنو کنانہ کے کچھ لوگ بھی ان سے آ ملے، مگر وہ علاقے ان کے متحمل نہ ہو سکے، اس لیے ان لوگوں کی دو جماعتیں ہو گئیں. ایک جماعت ابرک میں مقیم رہی اور دوسری ذوالقصہ چلی گئی. ذوالقصہ بھی مدینہ سے 40 میل کے فاصلے پر ایک جگہ ہے. طلحہ نے حبال کو ان کی مدد کے لیے بھیجا. حبال جو ہے طلحہ کے بھائی کا بیٹا تھا. بہرحال اس طرح حبال ذوالقصہ والوں کا سردار بن گیا، جہاں اسد اور لیس دیل اور مدلج قبائل میں سے ان کے حمایتی بھی تھے. اوہ بن فلان بن سنان ابرک مقام میں موجود مرہ قبیلے کا سردار مقرر ہوا، اور ثعلبہ اور عبس قبائل پر حارث بن فلان سردار مقرر ہوا، جو بنو صبیہ میں سے تھا. ان قبائل نے اپنے وفد بھیجے جو مدینہ آئے. یہ سب جمع ہوئے، اس کے بعد ایک وفد نہ کے بھیجا ہر ایک قبیلے نے اپنا اپنا، اور وہ حمایدین وہ لوگ جو آئے تھے وہ حمایدین مدینہ کے ہاں پھر اکش ہوئے، وہاں ٹھہرے. حضرت عباس کے علاوہ سب نے ان کو اپنے ہاں مہمان بنایا، اور ان کو ابو بکر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں لے کر آئے، اس شرط پر کہ وہ نماز پڑھتے رہیں گے مگر زکوٰۃ نہ دیں گے. اللہ نے ابو بکر کو حق پر راست کر دیا. حضرت ابو بکر نے فرمایا، اگر یہ اونٹ باندھنے کی رسی بھی نہ دیں گے تو میں ان سے جہاد کروں گا. حضرت ابو بکر کا موقف دیکھ کر جب مانعین زکوٰۃ کے وفود مدینہ سے واپس جانے لگے، تو اس وقت ان لوگوں کی کیا کیفیت تھی، اس کا ذکر کرتے ہوئے ایک سیرت نگار لکھتے ہیں کہ ان وفود نے جب آپ کا عزم دیکھا تو مدینہ سے واپس ہو گئے. لیکن مدینہ سے جاتے وقت دو باتیں ان کے ذہن میں تھیں. نمبر ایک یہ کہ منع زکوٰۃ کے سلسلے میں کوئی گفتگو گار کر نہیں، اس سلسلے میں اسلام کا حکم واضح ہے، اور خلیفہ کی اپنی رائے اور عزم سے پیچھے ہٹنے کی کوئی امید نہیں، خاص کر جبکہ مسلمان دلیل کے واضح ہونے کے بعد آپ کی رائے سے متفق ہو چکے ہیں اور حضرت ابوبکر کی تائید کے لیے کمر بستہ ہیں. نمبر دو، بزم میں خیش مسلمانوں کی کمزوری اور قلت تعداد
को गनीमत जानते हुए मदीना पर ऐसा ज़ोरदार हमला किया जाए जिससे इस्लामी हुकूमत अगर हुकूमत गिर जाए, ये उनका ज़ोम था, और इस दीन का ख़ात्मा हो जाए। इस तरह हम करेंगे तो उनका अपना ये ज़ोम था कि इस तरह हम कब्ज़ा कर लेंगे। बहरहाल इन लोगों ने वापस जाकर अपने कबायल से कहा कि इस वक्त मदीने में बहुत कम आदमी हैं, और उन्होंने हमला करने की तरगीब दिलाई, जबकि दूसरी तरफ हज़रत अबू बकर भी गाफिल न थे। उन्होंने उस वक्त वफद के जाने के बाद मदीना के तमाम नाकों पर बाकायदा पहरे मुतय्यन कर दिए। हज़रत अली, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत अल्हा और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद इस काम पर मुकर किए गए। एक रिवायत में हज़रत साद बिन अबी वक़ास और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ का नाम भी आता है कि ये भी नाके पर पहरे के लिए मुतय्यन किए गए। इसके अलावा हज़रत अबू बकर ने तमाम अहले मदीना को हुक्म दिया कि वो मस्जिद में जमा हों, और फिर उनसे फरमाया कि तमाम सरजमीन काफिर हो गई और उन लोगों के तहफ़ूज तुम्हारी किल्लत तादाद को देख गए हैं, और तुम लोग नहीं जानते कि वो इस दिन के वक्त, वो दिन के वक्त या रात में तुम पर हम लहाबर होंगे। उन लोगों की सबसे करीब जमात यहाँ से सिर्फ एक बरीद के फासले पर है, यानी 12 मील, बरीद 12 मील के बराबर होता है कि 12 मील के फासले पर है, और कुछ लोग ख्वाहिश रखते थे कि हम उनकी शरायत कबूल कर लें और उनसे मसालियत कर लें, मगर हमने उनकी बात ना मानी और उनकी शरायत मुस्तरद कर दी, लिहाजा अब मुकाबले के लिए बिल्कुल तैयार हो जाओ। हज़रत अबू बकर का अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त निकला, और मुनकरीन ज़कात के वफद के मदीना से वापस जाने के बाद सिर्फ 3 रातें गुजरी थीं कि इन लोगों ने रात होते ही मदीने पर हमला कर दिया। अपने साथियों में से एक जमात को वजू हिस्सा में छोड़ आए ताकि वो वक्त ज़रूरत कुमक का काम दें। जू हिस्सा बनू फजारा के पानियों में से एक है, और ये रबजा और नखल के दरमियान है। बहरहाल ये हमला करने वाले रात के वक्त मदीने के नाकों पर पहुँचे। वहाँ पहले से जंगजू मुतय्यन थे, उनके अकब में कुछ और लोग थे जो बुलंदी पर चढ़ रहे थे। पहरेदारों ने उन लोगों को दुश्मन की यूरिश से आगाह किया, और हज़रत अबू बकर को दुश्मन की पेशकदमी की इतला देने के लिए आदमी दौड़ाए। हज़रत अबू बकर ने पैगाम भिजवाया कि सब अपनी अपनी जगह पर जमे रहें, जिस पर तमाम फ़ौज ने ऐसा किया। फिर हज़रत अबू बकर मस्जिद में मौजूद मुसलमानों को लेकर ऊँटों पर सवार होकर उनकी तरफ रवाना हुए, और दुश्मन पसपा हो गया। मुसलमानों ने अपने ऊँटों पर उनका ताकुब किया, यहाँ तक कि वो ज़ू हिस्सा जा पहुँचे। हमला और उनकी कुमक वाला ग्रोह चमड़े के मशकीदों में हवा भरकर और उनमें रस्सियाँ बांधकर मुसलमानों के मुकाबले के लिए निकला, और उन्होंने इन मशकीदों को अपने पैरों से ज़र्ब लगाकर ऊँटों के सामने लटका दिया। और चूंकि ऊँट इससे सबसे ज़्यादा भिदकता है, लुढ़कती हुई चीज़ आ रही है मशकीद है, इसलिए मुसलमानों के तमाम ऊँट उनसे इस तरह भिदक कर भागे कि वो मुसलमानों से जो उन पर सवार थे किसी तरह भी संभल न सके, यहाँ तक कि वो मदीने पहुँच गए। अलबत्ता इससे मुसलमानों का कोई नुकसान ना हुआ और ना उनके हाथ कोई चीज़ आई। मुसलमानों की इस बज़ाहिर पसपाई से दुश्मनों को ये गुमान हुआ कि मुसलमान कमज़ोर हैं, इनमें मुकाबले की ताकत नहीं। इस खाम ख्याली में उन्होंने अपने इन साथियों को जो ज़ुल्क़स्सा में फरोकश थे इस वाक़े की इत्तला दी। वो इस खबर पर भरोसा करके उस जमात के पास आ गए, मगर उनको ये मालूम न था कि अल्लाह ने इनके मुतलिक कुछ और ही फैसला किया है जिसको वो बहरहाल नाफज करके छोड़ेगा। रात भर हज़रत अबू बकर अपनी फ़ौज की तैयारी में मसरूफ़ रहे, और सब तो वो तैयार करके रात के पिछले पहर पूरी फ़ौज को तस्वीर देकर पैदल रवाना हुए। नुमान बिन मुकर्रन मेमना पर, अब्दुल्ला बिन मुकर्रन मैसरा पर, और सुहैद बिन मुकर्रन फ़ौज के पीछे हिस्से पर निगरान थे। इनके साथ कुछ सवार भी थे। अभी फजर तलू नहीं हुई थी
कि मुसलमान और मुनकरीन ज़कात एक ही मैदान में थे, मुसलमानों की कोई आहट और भिनक भी ना उनको मिल सकी कि मुसलमानों ने उनको तलवार के घाट उतारना शुरू कर दिया। फिर रात के पिछले पहर में लड़ाई हुई, आफ्ताब की किरण ने अभी मतला उफक को अपने जलवे से मनोवर नहीं किया था कि मुनकरीन ने शिकस्त खाकर राय फरार अख्तियार की। फिर लिखा है कि मुसलमानों ने उनके तमाम जानवरों पर कब्ज़ा कर लिया। इस वाक़े में हिवाल मारा गया, हज़रत अबू बकर ने उन लोगों का ताकुब किया यहाँ तक कि ज़ुल्क़स्सा पहुँच कर ठहरे। ये पहली फतह थी जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को दी। हज़रत अबू बकर ने नौमान बिन मुकर्रन को कुछ लोगों के साथ वहीं मुतय्यन कर दिया और ख़ुद मदीना वापस शरीफ ले आए। ये तारीख़ तबरी का हवाला है। इस जंग को ग़ज़वा बदर से मुशाबहत देते हुए एक मुसन्निफ़ लिखते हैं कि इस मौके पर अबू बकर ने ईमान व यकीन, अज़्म व सबात और हज़्म व एहतियात का जो मुज़ाहरा किया, इससे मुसलमानों के दिल में अहद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वात की याद ताज़ा हो गई। अबू बकर के अहद की ये पहली लड़ाई बड़ी हद तक जंगे बदर से मुशाबे है। जंगे बदर के रोज़ मुसलमान सिर्फ 313 की कलील तादाद में थे, जबकि मुशरिकीन मक्का की तादाद 1000 से ज़ायद थी। इस मौके पर भी जो ये अबू बकर के साथ जो वाक़या पेश आया मुखालफीन से जंग का, इस मौके पर भी मुसलमानों की तादाद बहुत कलील थी। इसके बिलमुकाबल अब्स, ज़ुबियान और गतफान के कबाइल भारी जमीयत के साथ मुसलमानों पर हमलावर हुए थे। बदर के मौके पर उन्होंने अल्लाह ने मुशरिकीन पर फतह अता फरमाई। इस मौके पर अबू बकर और आपके साथियों ने ईमान कामिल का सबूत दिया और दुश्मन पर फतह हासिल की। जिस तरह जंग बदर दूर रस नतज की हामिल थी, इसी तरह इस जंग में भी मुसलमानों की फतह ने इस्लाम के मुस्तकबिल पर गहरा असर डाला। बनु ज़ुबियान और बनु अब्स ने इस शिकस्त की वजह से गैज़ व गज़ब में आकर अपने यहाँ मौजूद मुसलमानों पर अचानक हमला करके उनको नहायत बेदर्दी से तरह तरह के अज़ाब देकर शहीद कर डाला। ये बदला लिया उन्होंने, जो नहीं थे मुसलमान उनके इलाकों में रहते थे उनको मार दिया, शहीद कर दिया, और उनकी तकलीद में दूसरे कबाइल ने भी ऐसा ही किया। इन मजालम की इतला पर हज़रत अबू बकर ने कसम खाई कि वो मुशरिकीन को खूब अच्छी तरह कत्ल करेंगे, और हर कबीले में से जिन्होंने मुसलमानों को कत्ल किया था उन्हें उसके बदला में कत्ल करेंगे। हज़रत अबू बकर की क़यादत और रहनुमाई में मुनकरीन ज़कात के हमलों का सदबाब होते ही दीगर कमज़ोर और मुतज़ब्ज़ब कबाइल यके बाद दीगरे अपनी ज़कात लेकर मदीने की तरफ आने लगे। जब उन्होंने देखा कमज़ोर कबाइल ने कि जो ताकतवर कबाइल ने उनका भी ये हाल हो गया, तो जिन्होंने ज़कात रोकी हुई थी वो ज़कात लेकर मदीने आने लगे। कोई कबीला रात के पहले हिस्से में ज़कात लेकर आने लगा, और कोई रात के दरमियाने हिस्से में, और कोई रात के आखिरी हिस्से में। जब ये लोग मदीने में नमूदार होते तो हर जमीयत के नमूदार होने के मौके पर लोग कहते कि डराने वाले मालूम होते हैं, यानी कोई बुरी खबर लाने वाले। मगर हज़रत अबू बकर ने हर मौके पर ये कहा कि ये खुशखबरी देने वाले हैं, हमायत के लिए आए हैं, नुकसान के लिए नहीं। चुनांचे जब बाकायदा तौर पर यह मालूम हुआ कि ये जमातें हमायत इस्लाम के लिए आई हैं और ज़कात के अमवाल लेकर आने वाली जमातें हैं, तो मुसलमानों ने हज़रत अबू बकर से कहा, आप बड़े मुबारक आदमी हैं, आप हमेशा से बशारत देते चले आए हैं। इस मौके पर हज़रत अबू बकर ने यह भी फरमाया कि बुरी खबर और बुरे इरादे से आने वाले तेज़ तेज़ चलते हैं, जबकि खुशखबरी लाने वाले काफ़िले आराम और इत्मीनान से चलते हैं। मैं इनकी रफ़्तार से अंदाज़ा कर लेता था। मुनकरीन ज़कात के ख़िलाफ़ कामयाबी के बाद ज़कात की वसूलियों के मुतालिक तारीख़ दौरी में है कि उस ज़माने में इस कदर सदक़ात मदीना में मौसूल हुए जो मुसलमानों की ज़रूरत से बच गए। इन्हीं फतवात और बशारतों के दौरान हज़रत उसामा का लश्कर भी कामयाबी और कामरानी के साथ मदीना वापस लौट आया। हज़रत उसामा के वापस आने के बाद अबू बकर ने उनको मदीने में अपना नायब मुकर्रर किया। ये भी कहा जाता है कि हज़रत अबू बकर ने सिनान ज़मरी को अपना नायब मुकर्रर किया और उनसे और उनकी फ़ौज से कहा कि सरे दस्त तुम भी आराम कर लो
और अपनी सवारी के जानवरों को भी दम लेने दो। और ख़ुद अबू बकर लोगों के साथ सवार होकर ज़ुल्कसा रवाना हुए, मगर मुसलमानों ने हज़रत अबू बकर से अर्ज़ की कि ऐ खलीफ़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे खुदा का वास्ता देकर दरख्वास्त करते हैं कि आप ख़ुद इस मुहिम पर ना जाएं, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर आपको कोई ज़रूर पहुंच गया तो सारा निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा। आप किसी और को इस काम के लिए भेजते हैं ताकि अगर इसको कोई मामला पेश आ जाए तो आप किसी दूसरे को इसकी जगह मुकर्रर कर सकें। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं हरगिज़ ऐसा नहीं करूँगा और मैं आप लोगों की गमखारी अपनी जान से करूँगा। फिर अहले रबदा पर हमले के बारे में लिखा है, हज़रत अबू बकर सब इंतज़ाम करके ज़ुहिसा और ज़ुल्कसा चले गए। ज़ुल्कसा मदीना से 40 मील के फासले पर एक जगह है। नुमान, अब्दुल्ला और सोएद अपनी अपनी जगह थे, यहाँ तक हज़रत अबू बकर ने अब्रक के मुकाम पर अहले रबदा को जा लिया। शदीद जंग हुई, बिलाखिर अल्लाह ने हारिस और औफ को शिकस्त दी, जो मुर्रा, सालबा और अबस कुबाइल के सरदार थे, और हुतैया जिंदा गिरफ़्तार कर लिया गया। हज़रत अबू बकर ने चंद रोज़ अब्रक में क़याम किया और आपने अब्रक की सरजमीन को मुसलमानों के घोड़ों की चरागाह बना दिया। इस जंग में शिकस्त खाकर बनु अब्स और बनु ज़ुबयान तुलैहा से जा मिले, जो समैरा से चलकर इस वक्त बुज़ाखा पहुँच कर ठहरा हुआ था। बुज़ाखा भी बनु असद के चश्मे का नाम है। यहाँ तुलैहा असदी के साथ अबू बकर के हद में अजीज मारका हुआ था। फिर एक मुसन्निफ़ शिकस्त खुर्दा कबाइल के की रवश के मतलब लिखता है कि अबस, ज़ुबयान, गतफान, बनी बकर और मदीना के करीब बसने वाले दूसरे बागी कबाइल के लिए मुनासिब था कि वो अपनी हठधर्मी और बगावत से बाज आ जाते, हज़रत अबू बकर की कामिल इताअत और अरकान इस्लाम की बजावरी का इकरार करते और मुसलमानों से मिलकर मुर्तदीन के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा हो जाते। अकल का तकाजा भी यही था और वाक़ियात भी इसी की तायीद करते थे। अबू बकर के ज़रिए से उनका ज़ोर टूट चुका था। रोम की सरहदों पर हसूल कामयाबी के बायस अहल मदीना का रोब कायम हो चुका था। मुसलमानों की कुव्वत और ताकत बढ़ चुकी थी और अब वो उस कमज़ोरी के आलम में न थे जो जंग बदर और इब्तदाई गज़वात के अयाम में उन पर तारी थी। अब मक्का भी उनके साथ था और ताइफ भी, और दोनों शहरों की सियादत और सारे अरब पर मुसल्लम थी। उनकी शहरों की सियादत सारे अरब पर मुसल्लम थी। फिर ख़ुद उन कबाइल के दरमियान ऐसे मुसलमान कसरत से मौजूद थे जिन्हें बागी किसी सूरत साथ न मिला सके थे, और इस तरह उनकी पोजीशन बेहद कमज़ोर हो गई थी। मुसलमानों की दुश्मनी ने, लेकिन उसके बावजूद मुसलमानों की दुश्मनी ने उनकी आँखें अंधी कर दी थी और सूद और ज़ियान का एहसास दिलों से जाता रहा था। उन्होंने अपने वतनों को छोड़ दिया और कबीला बनी असद के नबूवत के झूठे दावेदार तुलैह बिन खुवैलद से जा मिले, जो मुसलमान उनके दरमियान मौजूद थे। वह उन्हें इनके इरादों से बाज न रख सके। उन लोगों के पहुँच जाने से तुलैह और मुसैलमा की कुव्वत और ताकत में इजाफा हो गया और यमन में बगावत के शोले ज़ोर शोर से भड़कने लगे। हमारे ये हमेशा याद रहना चाहिए कि इन लोगों ने बगावत की थी और जंग की थी। सिर्फ किसी दावे पर या किसी के दावे पर यह जंग नहीं हुई थी, बगावत का बदला लिया जा रहा था और मुनकर जो जंग थी उसका जवाब दिया जा रहा था जंग से। मुनकरीन ने ज़कात पर फतह पाने और हज़रत अबू बकर की शुजात और अज़्म का जिक्र करते हुए अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं, उनकी एक रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद हम उस मुकाम पर खड़े थे कि अगर अल्लाह अबू बकर सदीक़ के ज़रिए से हमारी मदद ना फरमाता तो हलाकत यकीनी थी। हम सब मुसलमानों का इत्तेफाक़ कामिल से ये ख्याल था कि हम ज़कात के ऊँटों की खातर दूसरों से जंग नहीं करेंगे और अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हो जाएंगे यहाँ तक कि हमें मुकम्मल गलबा हासिल हो जाए। लेकिन अबू बकर सिद्दीक ने मुनकरीन ज़कात से लड़ने का अज़्म कर लिया। उन्होंने मुनकरीन के सामने सिर्फ दो बातें पेश की, तीसरी नहीं। पहली ये कि वो अपने लिए ज़िल्लत व ख़ुआरी कबूल कर लें
और अगर ये मंजूर नहीं तो जिला वतनी या जंग के लिए तैयार हो जाएं। अपने लिए ज़िलत व ख़ारी कबूल करने का मतलब ये था कि वो इकरार करें कि उनके मकतूल दोस्ती और हमारे जन्नती हैं, वो हमें हमारे मकतूलों का खून बहा अदा करें, हमने जो माल गनीमत उनसे वसूल किया उसकी वापसी का मुतालबा न करें, लेकिन जो माल उन्होंने हमसे लिया है वो हमें वापस कर दें। और जिला वतनी की सज़ा भुगतने का मतलब ये है कि शिकस्त खाने के बाद अपने इलाकों से निकल जाएं और दूर दराज मुकामात में जाकर ज़िंदगी बसर करें। हज़रत मुस्लिम औऊद रज़ियल्लाहु अन्हु इस बारे में फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जब बाज़ कबाइल अरब ने ज़कात देने से इनकार कर दिया तो हज़रत अबू बकर उनके ख़िलाफ़ जंग करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हालत ऐसी नाजुक थी कि हज़रत उमर जैसे इंसान ने मशवरा दिया कि इन लोगों से नरमी करनी चाहिए, मगर हज़रत अबू बकर ने जवाब दिया, इसका पहले भी जिक्र हो चुका है कि अबू कुहाफ़ा के बेटे की क्या ताकत है कि वह हुक्म मंसूख कर दे जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। खुदा की कसम, अगर ये लोग रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऊँट का घुटना बांधने की एक रस्सी भी ज़कात में दिया करते थे तो मैं वो रस्सी भी उनसे लेकर रहूँगा और उस वक्त तक दम नहीं लूँगा जब तक वो ज़कात अदा नहीं करते। अगर तुम इस मामले में मेरा साथ नहीं दे सकते, साथियों को कहा आपने, तो बेशक ना दो, मैं अकेला ही उनसे मुकाबला करूँगा। इस किस कदर इतबाए मुस्लिम फरमाते हैं कि किस कदर इतबाए रसूल है कि नहायत ख़तरनाक हालात में बावजूद इसके कि अकाबर सहाबा लड़ाई के ख़िलाफ़ मशवरा देते हैं, फिर भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को पूरा करने के लिए वो हर किस्म का ख़तरा बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो जाते हैं। फिर हज़रत मुस्लिम ने एक और जगह लिखा है, बयान फरमाया है कि हज़रत अबू बकर के ज़माने में जब फितना इत्तेदाद फैल गया और सिर्फ गाँव में नमाज बाजमात रह गई और लश्कर भी शाम को भेज दिया गया, तो भी आपने ज़कात देने वालों के नाम इरशाद भेजा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अगर कोई रस्सा देता था और अब नहीं देता तो मैं तलवार के ज़ोर से लूँगा। हज़रत उमर ऐसे जरिए और बहादुर ने भी राय दी कि इस वक्त मसलते वक्त नहीं कि ज़कात पर ज़ोर दिया जाए, मगर हज़रत अबू बकर ने उनकी एक ना मानी। इसे मालूम हो सकता है कि ज़कात किसके ज़रूरी है। ये बात जो बयान फरमाई है अपनी एक तकरीर के दौरान बयान फरमाई थी जिसमें तकवा के मदारज बयान किए थे, उसमें बयान फरमा रहे थे कि कौन से दर्जे हैं तकवा के, कि ज़कात की कितनी अहमियत है और तकवा पर चलने वालों के लिए ज़रूरी है। और आपने वहाँ ये भी फरमाया था कि अहमदियों को भी इस बात को याद रखना चाहिए कि ज़कात कितनी ज़रूरी है और इसका बाकायदा एहतमाम करना चाहिए। फिर एक जगह बस मुस्लिम औऊद फरमाते हैं कि एक बहुत अहम मसला ज़कात का है, ज़कात के मसले को बयान करते हुए, लेकिन लोगों ने इसको समझा नहीं। खुदा ताला ने नमाज के बाद इसका हुक्म दिया है। हज़रत अबू बकर ने कहा कि मैं ज़कात न देने वालों से वही सलूक करूँगा जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफार से करते थे, ऐसे लोगों के मर्द ग़ुलाम बना लूँगा और उनकी औरतें लौंडियाँ। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद ऐसा इब्तला आया कि अरब के तीन शहरों मक्का मदीना और एक और शहर के अलावा सब इलाका अरब का मुर्तद हो गया। हज़रत उमर ने अर्ज़ किया कि अच्छा, जो लोग ज़कात के मुनकर हैं उनसे सुलह कर ले, पहले दूसरे मुर्तदीन से जंग हो जाए तो रफ्ता रफ्ता इनकी भी इसलाह हो जाएगी। अव्वल तो ज़रूरत यही है कि झूठे मदीन नबूत का किला कमा किया जाए क्योंकि उनका फितना सख्त है। हज़रत अबू बकर ने कहा, अगर लोग बकरी का बच्चा या ऊँट के घुटना बांधने की रस्सी के बराबर भी ज़कात के माल में से अदा ना करेंगे जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अदा करते थे, तो मैं इनसे जंग करूँगा, और अगर तुम लोग मुझे छोड़कर चले जाओ और जंगल के दरिंदे भी मुर्तदीन के साथ मिलकर हमला करेंगे तो मैं इनसे अकेला लड़ूँगा। ये भी खिलाफत की बरकात में से है कि शरीयत को कायम करने के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए, कोशिश करता है खलीफा वक्त। और मुस्लिम औऊद एक और जगह बयान फरमाते हैं, एक और एतराज़ करते हैं लोग, मगर खुदा ताला ने इसका जवाब भी 1300 साल से पहले ही दे दिया है। कहते हैं लोग एतराज़ करने वाले कि शाविर हूँ फिल अम्र, तो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म है, खिलाफत कहाँ से निकल आई,
खिलाफत के लिए तो ये हुक्म नहीं है, लेकिन ये लोग याद रखें कि हज़रत अबू बकर पर जब ज़कात के मुतल्लिक एतराज़ हुआ तो वो भी इसी रंग का था कि खुद में नमवालहिम सदका, कि तू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म है कि वो ये तो हुक्म तो हाँ तू नहीं, ये तो हुक्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, अब वो रहे नहीं और किसी का हक़ नहीं कि वो ज़कात वसूल करे, जिसे लेने का हुक्म था वो फौत हो गया। हज़रत अबू बकर ने यही जवाब दिया कि अब मैं मुखातिब हूँ, यानी हज़रत अबू बकर अब मुखातिब हैं, हाँ सल फौत हो गए, शरीयत तो कायम है, इसलिए अब खलीफा वक्त मुखातिब है। और मुस्लिम ने फरमाया जब तकरीर फरमा रहे थे कि इसी का अहम आहंग होकर अपने मोतरिज को मैं कहता हूँ कि अब मैं मुखातिब हूँ। मुस्लिम फरमाते हैं कि अगर उस वक्त ये जवाब सच्चा था, और ज़रूर सच्चा था जब हज़रत उमर हज़रत अबू बकर ने जवाब दिया, तो ये भी दुरुस्त है जो मैं कहता हूँ कि आज मैं मुखातिब हूँ। और यही उसूल हमेशा खिलाफत के साथ रहेगा, ये याद रखने वाली बात है। फिर आप फरमाते हैं अगर तुम्हारा एतराज़ दुरुस्त हो तो इस पर कुरान मजीद से बहुत से अहकाम को निकाल दोगे, निकाल देने पड़ेंगे, और ये खुली खुली जलालत है। ये बातें आप उस वक्त ख्याल फरमा रहे थे जब एक तकरीर आपने मनसब खिलाफत के ज़मन में की। फिर एक और मौके पर हज़रत मुस्लिम ने ख्याल फरमाया कि जब आप अहद रसूल वसलम फौत हुए तो बहुत से नादान मुसलमान मुर्तद हो गए। तारीख़ों में आता है कि सिर्फ तीन जगहें ऐसी रह गई थीं जहाँ मस्जिदों में बाजमात नमाज होती थी। इसी तरह मुल्क के अक्सर लोगों ने ज़कात देने से इनकार कर दिया था, और वो कहते थे कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी का क्या हक़ है कि वह हमसे ज़कात मांगे। जब ये रौ सारे अरब में फैल गई और हज़रत अबू बकर ने ऐसे लोगों पर सख्ती करनी चाहिए, तो हज़रत उमर और सहाबा दूसरे सहाबा भी हज़रत अबू बकर के पास पहुँचे, और जैसा कि पहले भी जिक्र हो चुका है, उन्होंने अर्ज़ किया कि यह वक्त सख्त नाजुक है, इस वक्त की ज़रा सी गफलत बहुत बड़े नुकसान का मुझे हो सकती है, इसलिए हमारी तजवीज़ यह है कि इतने बड़े दुश्मन का मुकाबला ना किया जाए, और जो ज़कात नहीं देना चाहते उनके साथ नरमी का सलूक किया जाए। हज़रत अबू बकर ने जवाब दिया कि तुम में से जो शख्स डरता हो जो जहाँ चाहे जाए, खुदा की कसम अगर तुम में से एक शख्स भी मेरे साथ ना देगा तो भी मैं अकेला दुश्मन का मुकाबला करूँगा, और दुश्मन मदीने के अंदर घुसाए और मेरे अजीज़ों रिश्तेदारों और दोस्तों को कत्ल कर दे और औरतों की लाशें मदीने की गलियों में कुत्ते घसीटते फिरें, तब भी मैं इनसे जंग करूँगा और उस वक्त तक नहीं रुकूँगा जब तक ये लोग ऊँट का घुटना बांधने की वो रस्सी भी जो पहले ज़कात में दिया करते थे ना देने लग जाएं। चुनाचे उन्होंने यानी हज़रत अबू बकर ने दुश्मन की शरारत का दिलेरी के साथ मुकाबला किया और आखिर कामयाब हुए, सिर्फ इसलिए कि वो समझते थे कि ये काम मैंने ही करना है। इसलिए उन्होंने मशवरा देने वाले सहाबा को कह दिया कि तुम में से कोई शख्स मेरा साथ दे या ना दे, मैं अकेला दुश्मन का मुकाबला करूँगा यहाँ तक कि मेरी जान खुदा ताला की राह में कुर्बान हो जाए। बस जिस कौम के अंदर ये अज़्म पैदा हो जाए, आप फरमाते हैं मुस्लिम माउद कि जिस कौम के अंदर ये अज़्म पैदा हो जाए वो हर मैदान में जीत जाती है और दुश्मन कभी उसके सामने ठहर नहीं सकता, और यही कौमी तरक्की का राज है जिसे हमेशा याद रखना चाहिए। फिर एक और मौके पर मुस्लिम माउद फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब ज़कात के मसले के इख्तलाफ की वजह से अरब के हज़ारों लोग मुर्तद हो गए और मुसलमा मदीने पर हमला आवर हुआ, तो हज़रत अबू बकर को जो उस वक्त खलीफा थे इतला पहुंची कि मुसलमा 100,000 की फ़ौज लेकर हमला आवर हो रहा है। उस वक्त कुछ लोगों ने हज़रत अबू बकर को ये मशवरा दिया कि चूँकि इस वक्त हम एक नाजुक दौर में से गुज़र रहे हैं और ज़कात के मसले पर इख्तलाफ की वजह से लोग इर्तदाद इख्तियार करते जा रहे हैं और इधर मुसलमा एक बहुत भारी फ़ौज के साथ हमला आवर हुआ है, इसलिए इन हालात के पेश नज़र तरीन मसले तो यही है कि आप ज़कात का मुतालबा सरदस्त ना करें और इन लोगों से सुलह कर लें। हज़रत अबू बकर ने इन ख़दशात की ज़रा भी परवाह नहीं की और परवाह न करते हुए इन मशवरा देने वालों से कहा कि क्या तुम मुझे वो बात मनवाना चाहते हो जो खुदा ताला ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खुदा ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
احکام کے سری خلاف ہے. زکوٰۃ کا حکم خدا تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے, اس لیے میرا فرض ہے کہ میں خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے تحفظ کے لیے ہر ممکن کوشش کروں. صحابہ نے پھر کہا کہ حالات کا تقاضا یہی ہے کہ صلح کر لیجیے. حضرت ابوبکر نے فرمایا اگر آپ نہیں لڑنا چاہتے اور دشمن کے مقابلے کی تاب نہیں لا سکتے تو آپ لوگ جائیں اور اپنے گھروں میں جا کر بیٹھیں. خدا کی قسم میں دشمن سے اس وقت تک اکیلا لڑوں گا جب تک وہ اونٹ کے گھٹنے باندھنے کی رسی بھی اگر زکوٰۃ میں دینی تھی اسے ادا نہیں کرتے, اور جب تک میں ان لوگوں کی زکوٰۃ دینے کا قائل نہ کر لوں گا ان سے کبھی صلح نہ کروں گا. حضرت مسلم فرماتے ہیں بس حقیقی ایمان کی یہی علامت ہوا کرتی ہے, اور بس یہی ایمان ہے اگر ہمیں ہوگا تو ہم دنیا میں اسلام کا حقیقی پیغام پہنچا سکیں گے اور کامیاب بھی انشاءاللہ ہوں گے. پھر ایک جگہ حضرت مسلم آؤد نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عرب کے قبائل نے بغاوت کر دی اور انہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا. وہ بھی یہی دلیل دیتے تھے کہ خدا تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی اور کو زکوٰۃ لینے کا اختیار ہی نہیں دیا. چنانچہ وہ فرماتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آن سلم کو مخاطب کر کے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کے اموال کا کچھ حصہ بطور زکوٰۃ لے. یہ کہیں ذکر نہیں کہ کسی اور کو بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد زکوٰۃ لینے کا اختیار ہے, مگر مسلمانوں نے ان کی اس دلیل کو تسلیم نہ کیا, حالانکہ وہاں خصوصیت کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی مخاطب کیا گیا ہے. بہرحال جو لوگ اس وقت مرتد ہوئے ان کی بڑی دلیل یہی تھی کہ زکوٰۃ لینے کا صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار تھا, کسی اور کو نہیں. اور اس کی وجہ یہی دھوکہ تھا کہ نظام سے تعلق رکھنے والے احکام ہمیشہ کے لیے قابل عمل نہیں, بلکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ احکام مخصوص تھے. مگر آپ فرماتے ہیں کہ یہ خیال بالکل غلط ہے, اور اصل حقیقت یہی ہے کہ جس طرح نماز روزے کے احکام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تک ختم نہیں ہو گئے, اسی طرح قومی یا ملکی نظام سے تعلق رکھنے والے احکام بھی آپ کی وفات کے ساتھ ختم نہیں ہو گئے. اور نماز باجماعت کی طرح جو ایک اجتماعی عبادت ہے, ان احکام کے متعلق بھی ضروری ہے کہ ہمیشہ مسلمانوں میں آپ کے نائبین کے ذریعے ان پر عمل ہوتا رہے. پھر ایک موقع پر مسلم عورت نے یہ بھی فرمایا کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ خلیفہ مقرر ہوئے تو اس وقت سارا عرب مرتد ہو گیا سوائے مکہ اور مدینہ کے, اور ایک چھوٹے سے قصبے کے تمام لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا کہ خذ من اموالہم صدقہ, ان کے مالوں سے صدقہ لے, کسی اور کوئی اختیار نہیں کہ ہم سے زکوٰۃ وصول کرے. غرض سارا عرب مرتد ہو گیا اور لڑائی کے لیے چل پڑا. صرف مرتد نہیں ہو گیا بلکہ لڑائی کے لیے چل پڑا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں گو اسلام کمزور تھا, مگر قبائل عرب متفرق طور پر حملہ کرتے تھے. کبھی ایک گروہ نے حملہ کر دیا اور کبھی دوسرے نے. جب غزوہ احزاب کے موقع پر کفار کے لشکر نے اجتماعی حملہ کیا, رنگ میں مسلمانوں پر حملہ کیا, تو اس وقت تک اسلام بہت کچھ طاقت پکڑ چکا تھا. وہ ابھی اتنی زیادہ طاقت حاصل نہیں ہوئی تھی کہ انہیں آئندہ کے لیے کسی حملے کا ڈر ہی نہ رہتا. اس کے بعد جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کرنے کے لیے گئے تو اس وقت عرب کے بعض قبائل بھی آپ کی مدد کے لیے کھڑے ہو گئے. اس طرح خدا نے تدریجی طور پر دشمنوں میں جوش پیدا کیا تاکہ وہ اتنا زور نہ پکڑ لیں کہ سب ملک پر چھا جائیں. لیکن حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یکدم تمام عرب مرتد ہو گیا, صرف مکہ اور مدینہ اور ایک چھوٹا سا قصبہ رہ گیا. باقی تمام مقامات کے لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا اور لشکر لے کر مقابلے کے لیے نکل کھڑے ہوئے. زکوٰۃ کا انکار نہیں بلکہ لشکر لے کر مقابلے کے لیے نکل کھڑے ہوئے. بعض جگہ تو ان کے پاس 1-1 لاکھ کا بھی لشکر تھا, مگر ادھر صرف 10,000 کا ایک لشکر تھا اور وہ بھی شام کو جا رہا تھا. اور یہ وہ لشکر تھا جسے اپنی وفات کے قریب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رومی علاقہ پر حملہ کرنے کے لیے تیار کیا تھا اور اسامہ کو اس کا افسر مقرر کیا تھا. باقی لوگ جو رہ گئے تھے یا تو کمزور اور بوڑھے تھے اور یا پھر گنتی کے چند نوجوان تھے.
ये हालात देख कर साहबा ने सोचा कि अगर ऐसी बगावत के वक्त उसामा का लश्कर भी रवाना हो गया तो मदीने की हिफाजत कोई सामान नहीं हो सकेगा। चुनाचे अकाबर साहबा का यह वफद हज़रत बकर जिनान हुई खिदमत में हाज़िर हुआ, पहले बयान हो चुके और अर्ज़ किया कि कुछ अरसे के लिए इस लश्कर को रोक लिया जाए, जब बगावत फरू हो जाए फिर फरू हो जाए तो फिर बेशक उसे भेज दिया जाए, मगर इसका भेजना इस वक्त इसका भेजना ख़तरे से खाली नहीं। हज़रत बकर ने नायत गुस्से की हालत में फरमाया कि क्या तुम ये चाहते हो कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद अबू कहाफ़ा का बेटा सबसे पहला काम ये करे कि जिस लश्कर को रवाना करने का रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था उसे रोक ले? तो बहरहाल आपने कहा यह तो रवाना होगा। और मैं इस लश्कर को ज़रूर रवाना करूँगा जिसको रवाना करने का रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है। अगर तुम दुश्मन की फौजों से डरते हो तो बेशक मेरा साथ छोड़ दो, मैं अकेला तमाम दुश्मन का मुकाबला करूँगा। ये आपने मुस्लिमों फरमाते हैं कि ये याबुदूना नहीं ला युशरिकूना बी शया की सदाकत का बड़ा सबूत है, यानी ये मेरी इबादत करेंगे मोमिन और मेरे साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे, या खिलाफत पे कायम होने वाले या खिलाफत के साथ रहने वाले। और ये वो हालत है जो खिलाफत के निज़ाम से के साथ जारी है और जारी रहेगी। फिर आप फरमाते हैं कि दूसरा सवाल ज़कात का था। साहबा ने अर्ज़ किया कि अगर आप लश्कर नहीं रोक सकते तो सिर्फ इतना कर लीजिए कि इन लोगों से आर्ज़ी सुलह कर लें और उन्हें कह दें कि हम इस साल तुमसे ज़कात नहीं लेंगे, और इस दौरान में उनका जोश ठंडा हो जाएगा और तफरीका के मिटने की कोई सूरत पैदा हो जाएगी। लेकिन हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया ऐसा हरकत नहीं होगा, ये भी नहीं मानी बात। इस पर सहाबा ने कहा कि अगर जैश उसामा भी चला गया और इन लोगों से आर्जी सुलह भी नहीं की गई तो फिर दुश्मन का कौन मुकाबला करेगा? मदीना में तो ये बूढ़े और कमज़ोर लोग हैं और ये सिर्फ चंद नौजवान हैं, वो भला लाखों का क्या मुकाबला कर सकते हैं? हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, ए दोस्तों, अगर तुम उनका मुकाबला नहीं कर सकते तो अबू बकर अकेला उनका मुकाबला करने के लिए निकल खड़ा होगा। ये दावा मुस्लिम फरमाते हैं कि ये दावा उस शख्स का है जिसे फ़नून जंग से कुछ ज़्यादा वाकफियत नहीं थी और जिसके मुतलिक आम तौर पर यह ख्याल किया जाता था कि वो दिल का कमज़ोर है। फिर ये जुर्रत, ये दिलेरी, ये यकीन और ये वसूख उसमें कहाँ से पैदा हुआ? इसी बात से यकीन पैदा हुआ कि हज़रत अबू बकर ने समझ लिया था कि मैं खिलाफत के मुकाम पर खुदा ताला की तरफ से खड़ा हुआ हूँ और मुझ पर ही तमाम काम की ज़िम्मेदारी है, बस मेरा फ़र्ज़ है कि मैं मुकाबला के लिए निकल खड़ा हूँ। कामयाबी देना या ना देना खुदा ताला के इख्तियार में है, अगर कामयाबी देना चाहेगा तो आप दे देगा और अगर नहीं देना चाहेगा तो सारे लश्कर मिलकर भी कामयाब नहीं कर सकते। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के फैसला के कैसे ज़बरदस्त नतीजे पैदा हुए इस बारे में भी हज़रत मुस्लिम मौऊद ने लिखा है कि हज़रत अबू बकर ने साहबा की खिलाफ मर्ज़ी हज़रत उसामा बिन ज़ैद को लश्कर समेत मौता की तरफ रवाना कर दिया। चुनाचे 40 दिन बाद यह मुहिम अपना काम पूरा करके फातिहाना शान से मदीना वापस आई और ख़ुदा की नुसरत और फतह को नाज़िल होते सब ने अपनी आँखों से देख लिया। फिर इस मुहिम के बाद हज़रत अबू बकर झूठे मुदयान के फितना की तरफ मुतवज्जे हुए और इस फितने की ऐसी सरगोभी की कि उसे कुचल कर रख दिया और ये फितना बिल्कुल मलियामीट हो गया। बाद में यही हाल मुर्तदीन का हुआ। सहाबा कुबार भी हज़रत अबू बकर से इख्तलाफ कर रहे थे और कहते थे कि जो लोग तौहीद और रसालत का इकरार करते हैं और सिर्फ ज़कात देने के मुनकर हैं उस पर किस तरह से तलवार उठाई जा सकती है? लेकिन हज़रत अबू बकर ने नहायत जुर्रत और दिलेरी से काम लेते हुए फरमाया कि अगर आज ज़कात ना देने की इजाज़त दे दी तो आहिस्ता आहिस्ता लोग नमाज रोज़े को भी छोड़ बैठेंगे और इस्लाम महज नाम का रह जाएगा। अलगरज ऐसे हालात में हज़रत अबू बकर ने मुनकरीन ज़कात का मुकाबला किया और अंजाम यही था कि इस मैदान में भी
आपको फतह और नुसरत हासिल हुई और तमाम बिगड़े हुए लोग राय हक की तरफ लौट आए। अभी जिस सिलसिला चल रहा है इंशाल्लाह आइंदा जिक्र करूँगा उसका, जैसा कि मैं हमेशा तरीक़ कर रहा हूँ आजकल दुनिया के हालात के लिए, दुआएँ करते रहें, इनमें कमी ना करें। ख़ास तौर पर ये दुआ करें कि दुनिया अपने पैदा करने वाले को पहचानने लग जाए। यही एक हल है दुनिया को तबाही से बचाने का। अल्लाह ताला रहम फरमाए और हमारी दुआएं भी कबूल फरमाए। मैं मरहूम का भी जिक्र करना चाहता हूँ, ज़्यादा पढ़ाऊँगा जुमे के बाद। ये मुकर्रम मोहतरम मौलाना मुबारक नज़ीर साहब हैं, जो जामिया कैनेडा के प्रिंसिपल भी रहे हुए हैं और मुबल्लिग इंचार्ज कैनेडा भी रहे हैं। 8 मार्च को उनकी वफात हुई थी 87 साल की उम्र में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह ताला के फज़ल से मौसी थे। बड़े बेनफ्स, मुतवक्कल अल्लाह, दुआगो, कनात पसंद इंसान थे, बड़ी दरवेश सिफत थे। इनको देखकर मुझे हमेशा हकीकी बुज़ुर्ग देखने का एहसास पैदा होता था। इनके ख़ानदानी तारुफ के बारे में भी बयान कर दूँ कि इनके आप सिलसिले के कामयाब मुबल्लिग मौलाना नज़ीर अहमद अली साहब और मुकर्रमा आमना बेगम साहिबा के दूसरे साहबजादे थे। इनके ख़ानदान में अहमदियत का नफूस इनके दादा हज़रत बाबू फ़कीर अली साहब के ज़रिए हुआ था, जिन्होंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के हाथ पर बैत की थी और बाद में कादियान में पहले स्टेशन मास्टर भी मुकर्रर हुए थे। कादियान में उनके दादा का मकान भी था जो फ़कीर मंजिल के नाम से मरूफ़ था। मौलाना मुबारक नज़ीर साहब के वालिद हज़रत मौलाना नज़ीर अहमद अली साहब को हज़रत मुस्लिम मऊदानों के इरशाद के मुताबिक 1929 में पहले घाना में खिदमत की तौफीक मिली और बाद इनका तकर्रर सेरा लियोन में हुआ। 1945 में उनके वालिद हज़रत मौलाना नज़ीर अहमद अली साहब सेरा लियोन वापस जा रहे थे तो मुबारक नज़ीर साहब भी अपने वालिद और वालदा के साथ सेरा लियोन के सफ़र पर रवाना हुए। इस सफ़र के दौरान एक ईमान अफरोज़ वाक़िया भी हुआ और मौलाना मुबारक नज़ीर साहब इसका जिक्र करते हैं। ये सफ़र 3 माह का था बहरी जहाज़ के जरिए से। उस वक्त इनकी उम्र मुबारक नज़ीर साहब की उम्र 11 साल थी। दौरान सफ़र इनकी तबीयत ख़राब हुई और बीमारी के आसार ऐसे ज़ाहिर हुए कि लगता था कि अब जान नहीं बचेगी। बहरी जहाज़ का सफ़र था जैसा कि मैंने कहा, तो जहाज़ पर चढ़ने लगे या जहाज़ बदला या उस वक्त चढ़ने लगे थे, उस ये सफ़र से पहले की बात है। तो बहरहाल जहाज़ पे चढ़ने से पहले ये बीमार हो चुके थे और जहाज़ की इंतज़ामिया ने उनकी हालत देखकर उनके वालिद साहब से कहा कि आपका बेटा अधमरा है, तो तकरीबन ख़त्म हुआ हुआ है, अगर दौरान सफ़र ये फौत हो गया तो हमारे पास जहाज़ में लाश को रखने के लिए कोई सर्दखाना नहीं है, कोई सहूलत नहीं है, इसलिए हम इनको आपको नहीं ले जा सकते आपकी बच्चे की वजह से। मौलाना साहब ने इसरार किया कि मुझे खलीफ़त मसीह सानी का हुक्म है और मैंने हर हाल में इस जहाज़ पर सवार होना है। फिर जहाज़ की इंतज़ामिया ने इस शर्त पर उन जहाज़ पर चढ़ने की इजाज़त दे दी कि वो ये लिख कर दें कि अगर इनका बेटा दौरान सफ़र मर गया तो इसकी लाश को समुद्र में फेंकने की इजाज़त होगी। जब ये शर्त कैप्टन ने कही जहाज़ के, तो मुबारक नज़ीर साहब की वालदा रोने लगी, सकते में आ गई और मौलाना नज़ीर अली साहब से कहने लगी कि ये बेटा है हमारा है, किसी और के जहाज़ पर चले जाएंगे। मौलाना नज़ीर अली साहब ने अपनी बीवी को तसल्ली दी कि मैं एक मुबल्लिग हूँ जिसे हज़रत साहब ने एक ज़िम्मेदारी देकर भेजा है, मुझे क्या मालूम कि कब दूसरा जहाज़ मिले, तुम तसल्ली रखो, बीवी को कहा तुम तसल्ली रखो, मुबारक कुछ नहीं होगा। ये कहकर उन्होंने जहाज़ के कप्तान से पूरी यकीन लेजे में कहा कि कहाँ दस्तखत करने हैं, लाओ कागज़, और फिर उसे कहा कैप्टन को कि अगर ये मर गया तो उसे समुंदर में फेंक देना, लेकिन साथ में तुम्हें ये भी बता दूँ कि इसे कुछ भी नहीं होगा। ये वो तवक्कुल था जो आपके वालिद को खुदा ताला की ज़ात पर था कि मैं एक वाकफ़ ज़िंदगी हूँ, उसके दीन की इशात के लिए निकला हूँ, खुदा ताला ज़रूर मेरी मदद और मेरे अहल व याल की हिफाजत फरमाएगा।
چنانچہ خدا تعالیٰ کے فضل سے وہ 11 سالہ بچہ نہ صرف زندہ رہا بلکہ اس نے 87 سال عمر پائی اور اسلام اور احمدی کی خدمت کی کن توفیق بھی ملی. اپنے ابا کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی زندگی وقف بھی کی, اس کی سعادت بھی پائی اور خدمت دین کے میدان میں خود بھی توکل اور اللہ کی اعلیٰ مثالیں قائم کی. ان کی تعلیم, انہوں نے گریجویشن کرنے کے بعد ان کو سرکاری محکمے میں اچھی نوکری بھی مل گئی تھی جہاں کچھ عرصہ انہوں نے کام کیا. پھر حضرت مسلم آؤد کے تاریخ پر الفضل میں جو اعلان پڑا کہ وقف کریں, اپنے عارضی وقف چاہے کریں, تو اپنے قوم سے استعفیٰ دے کر اپنے آپ کو عارضی وقف کے لیے پیش کیا تسلیم مسیح ثانی کی خدمت میں. اور تسلیم ثانی کے ارشاد کی روشنی میں 1963 میں پہلی دفعہ وقف عارضی کے لیے سیرا لیون چلے گئے, جہاں ایک لمبا عرصہ آپ کے والد مولانا نذیر علی صاحب کو بھی خدمت کی توفیق مل چکی تھی اور ان کی قبر بھی یہیں تھی, وہیں دفن ہوئے تھے مولانا نذیر علی صاحب. سیرا لیون پہنچتے ہی سب سے پہلے اپنے والد کی قبر پر حاضر ہوئے. اس وقت موصوف نے اپنے والد کے وہ الفاظ یاد کیے جو مکرم مولانا نذیر علی صاحب نے 26 نومبر 1945 کو اپنی ایک روح پرور تقریر میں کہے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ آج ہم خدا تعالیٰ کے لیے جہاد کرنے اور اسلام کو مغربی افریقہ میں پھیلانے کے لیے جا رہے ہیں. موت فوت انسان کے ساتھ لگی ہوئی ہے. ہم میں سے اگر کوئی فوت ہو جائے تو آپ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ دنیا کا کوئی دور دراز حصہ ہے جہاں تھوڑی سی زمین, آپ لوگ یہ سمجھیں کہ دنیا کا کوئی دور دراز حصہ ہے جہاں تھوڑی سی زمین احمدیت کی ملکیت ہے. احمدی نوجوانوں کا فرض ہے کہ اس تک پہنچیں اور اس مقصد کو پورا کریں جس کی خاطر اس زمین پر ہم نے قبروں کی شکل میں قبضہ کیا ہوگا. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ تھوڑی سی زمین ہے احمدیت کی جہاں ایک احمدی مولوی کی قبر ہے اور اس قبر کی وجہ سے اس زمین پر اس کا قبضہ ہے. بس ہماری قبروں کی طرف سے یہی مطالبہ ہوگا کہ اپنے بچوں کو ایسے رنگ میں ٹریننگ دیں کہ جس مقصد کے لیے ہماری جانیں صرف ہوئیں اسے وہ پورا کریں. چنانچہ اپنے والد بزرگوار کی وصیت کو پورا کرتے ہوئے مولانا مبارک نذیر صاحب وہاں پہنچے اور اپنے والد کی قبر پر حاضر ہو کر کہا کہ لبیک, میں حاضر ہوں اور آپ کی پکار کا جواب دینے کے لیے آیا ہوں. سیرا لیون کے مختلف مقامات میں آپ کو خدمت کی توفیق ملی. اس کے بعد خلیفہ مسیح رابع کے ارشاد پر 1985 میں پاکستان واپس آ گئے. 1985 میں جب واپس آئے افریقہ سے تو پھر اس خلیفہ مسیح رابع کی خدمت میں انہوں نے آج بھی کی بجائے مستقل زندگی وقف کرنے کی درخواست دی, جس کو حضور نے قبول فرمایا. اور پھر 1988 میں ان کو بطور مبلغ کینیڈا بھیجوایا گیا جہاں یہ مختلف جگہوں پر مبلغ کے طور پر خدمت سر انجام دیتے رہے. 2003 میں جب یہ فیصلہ ہوا کہ جامعہ کینیڈا کھولا جائے, اس کی مزدوری حسنی مسیح رابع نے دے دی تھی اور پرنسپل کے طور پر ان کی تقرری بھی کی تھی, لیکن جامعہ کھلا نہیں تھا ان کی زندگی تک, جو بعد میں پھر میرے وقت میں کھلا اور وہی انہیں پرنسپل کو ان کو پھر میں نے بھی اسی کی توثیق کر دی جو شریف رابع نے ان کو مقرر کیا تھا, پرنسپل یہی رہیں گے. بہرحال یہ پہلے پرنسپل تھے جامعہ احمدیہ کینیڈا کے. پھر 2009 تک انہوں نے جامعہ میں خدمت کی بطور پرنسپل. 2010 میں مشنری انچارج کینیڈا کی خدمت پر ان کو میں نے مقرر کیا اور 2018 تک ان کو بھرپور خدمت کی توفیق ملی. کل عرصہ خدمت ان کا 69 سال پر محیط ہے. عارضی وقف بھی جو ان کا تھا وہ بھی مستقل وقف ہی تھا. اسی طرح مولانا صاحب کو بطور مرکزی نمائندہ کئی جلسوں اور پروگراموں میں شرکت کی توفیق ملی اور ان کی تقریریں اپنے اور غیر بہت پسند کیا کرتے تھے, بہت اثر کرنے والی تقریریں ہوا کرتی تھیں. ایک سننے والوں کو بالکل اپنی طرف کھینچ لیا کرتے تھے. 2016 میں انہوں نے
इनको मेरी नुमाइंदगी में ग्वाटेमाला में नूर हस्पताल कसों की बुनियाद रखने की तौफीक मिली। फिर इनके तबलीगी मज़ामीन शाया होते से नेशनल न्यूज़ कैनेडा के और टोरंटो स्टार और ऑटवा सिटीजन जैसे अखबारों में शाया होते थे। मौलाना मुबारक नज़ीर साहब को वसीम अलैहिस्सलाम की कुतुब तजलियात इलाही और फतेह इस्लाम का अंग्रेज़ी तर्जमा करने की तौफीक मिली। फिर गल्फ क्राइसिस जो सीवर आबे की थी उसका भी तर्जमा किया इन्होंने। इनके लवाकिन में इनकी अहलिया अब्दुल हफीज़ नज़ीर साहिबा और तीन बेटे और दो बेटियाँ शामिल हैं। जैसा कि मैंने बयान किया कि बहुत सी खसूसियात के हामिल थे और एक मिसाली वाक़ ज़िंदगी थे और मुरब्बियान के लिए ख़ास तौर पर एक नमूना थे। इनकी ज़िंदगी दीन को दुनिया पर मुकदम करने की एक अमली तस्वीर थी। हमेशा जमात की खिदमत की और खलीफा वक्त की इताअत को अपना नस्बुल ऐन बनाया। जैसा कि मैंने कहा फ़न तकरीर में भी महारत रखते थे, उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों में बड़े कादर और कलाम थे, बहुत पुरअसर तकरीरें होती थी। इनकी अहलिया लिखती हैं अब्दुल हफीज़ साहिबा के सारी ज़िंदगी बहुत नेकी और तकवा के साथ इन्होंने बसर की, जमात के एक एक पैसे का दर्द रखते थे और अपनी ज़िंदगी नहायत सादगी से गुजारी। सेरा लियोन छोड़ने के बाद भी वहाँ के बहुत से गुरबा की मदद मुस्तकिल तौर पर खामोशी से करते। कहती हैं मैं इस बात की गवाह हूँ कि वो बेहतरीन वक्फ़ ज़िंदगी के साथ साथ बेहतरीन खामंद और नहायत शफीक बाप भी थे। हमेशा इस बात की फ़िक्र में रहे कि जमात मुझ पर इतना खर्च कर रही है तो मैं किस तरह फ़ायदा पहुँचा सकता हूँ। अक्सर इस बात को भी दोहराते थे कि मैं खलीफा वक्त की नाराज़गी किसी सूरत में भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इनके बच्चों के भी तासरात हैं, ये वो अक्सर यही लिखा है सारों ने कि वालिद साहब का अल्लाह ताला पर और आखरत पर बड़ा वो था, पक्का ईमान, खिलाफत की इताअत और निज़ाम जमात पर पुख्ता यकीन था। फिर अल्लाह ताला पर बहुत ज़्यादा तवक्कुल था, अक्सर कहा करते थे कि मुझे अल्लाह ताला कभी नहीं छोड़ेगा और हमेशा मेरी मदद को आएगा, और अल्लाह ताला का सलूक भी उनसे यही था। माली तारीकात में जहाँ भी जाते ये इनको बाद में जब मिशनरी इंचार्ज थे उस वक्त भी अमीर साहब जहाँ भी भेजते थे या इसके अलावा भी रिटायरमेंट के बाद भी उनकी तबीयत ख़राब हुई है, कभी कभी इनसे फ़ायदा उठाया जाता था। जहाँ भी जाते थे माली कुर्बानी की तारीख करते थे और लोगों का असर होता था, इसलिए कि पहले ख़ुद इसमें हिस्सा डालते थे फिर बाकी जमात को तलकीन करते थे। इनकी एक बेटी कहती हैं, बड़ी बेटी, कि खिलाफत अहमदिया के साथ मज़बूत ताल्लुक़ रखने का मशवरा देते थे, हमेशा हम में निज़ाम जमात की मोहब्बत और एहतराम पैदा करने की कोशिश करते रहे। उनकी ये ख्वाहिश थी कि हम हमेशा खलीफतुल मसीह की हर हदायत पर अमल करें। कहती हैं कि शाज़ ही कोई ऐसी मजलिस होती थी जिसमें इन बातों की तलकीन ना करते, कि पोते पोतियाँ नवासे नवासियाँ जब भी इकट्ठे होते तो उन सबको पता था कि हमें बिठा के आप नसीहत करेंगे, और नसीहत में हमेशा ये पैगाम होता था कि हमेशा दुनियावी मशागल में नहीं कि हमें दुनियावी मशागल में नहीं पढ़ना चाहिए, हमें हमेशा इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि हमारा ताल्लुक अल्लाह ताला और खिलाफत से है। फिर कहती हैं कि हमें बताते थे कि जमात का काम तो मुकम्मल होकर रहेगा, इसमें तो कोई शक नहीं, अगर आप लोग जमात की खिदमत नहीं करेंगे तो अल्लाह ताला और लोगों को इससे बेहतर काम करने के लिए ले आएगा। फिर इनकी छोटी बेटी एक वाक्य लिखती हैं कि सेरा लियोन में एक मस्जिद की तमीर के वक्त जब मज़दूरों ने मैं तनख्वाह का मुतालबा किया, तमीर हो रही थी, पैसे थोड़ गए, उस वक्त वालिद साहब के पास देने के लिए रकम मौजूद नहीं थी, ताहम मौलाना मुबारक नज़ीर साहब ने उनसे कहा कि वो कल आएँ, उनको उनकी तनख्वाह दे देंगे, जो उजरत है वो दे देंगे। जब सुबह हुई और वो अपने घर से बाहर निकले, मुबारक नज़ीर साहब तो देखते हैं कि मज़दूर तो खड़े हैं सामने इंतज़ार कर रहे हैं और पैसे का इंतज़ाम अभी तक नहीं हुआ था।
इस पर उन्होंने मज़दूरों से कहा कि अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, लेकिन मैं दुआ कर रहा हूँ, इंतज़ार करो थोड़ा सा, इंशाल्लाह अल्लाह ताला जल्द इंतज़ाम फरमाएगा। इसी दौरान कहते हैं एक गाड़ी तेज़ी से उनके पास आई और उनको एक लिफाफा दिया जिसमें रकम थी, और उनसे कहा कि किसी शख्स ने सुना था कि आप मस्जिद बना रहे हैं, इसलिए उसने ये पैसे भिजवाए हैं, ये आप रख लें। इससे पहले कि वाले साहब उसे पूछते कि किसने पैसे दिए हैं, और गाड़ी तेज़ी से चली गई लिफाफा दे के। कहते हैं उनको यकीन हो गया इस बात पर कि अल्लाह ताला ने उनकी दुआ सुन ली है, इस तरह रकम से उन्होंने मज़दूरों को रकम अदा कर दी। तो ये था उनका अल्लाह ताला पर तवक्कुल, और फिर अल्लाह ताला का एक सलूक भी उनसे। इस किस्म के तवक्कुल और अल्लाह ताला के इनके साथ सलूक के बेशुमार वाक़यात हैं जो लोगों ने लिखे हैं, मुख्तलिफ लोगों ने, मुरब्बियान ने भी लिखे हैं। जैसा कि मैंने कहा, यकीनन वो एक आलिम व अमल थे, और इसीलिए उनकी तकरीरों का लोगों पर असर भी बहुत होता था। लेकिन खिलाफत के सामने आजजी की इंतहा थी उनकी। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी औलाद और नस्ल को उनके नक्शे कदम पर चलाए, उनकी दुआओं का उनकी औलाद को वारिस बनाए, नस्ल को वारिस बनाए, और अल्लाह ताला जमात को भी इन जैसे बेलौस खिदमत करने वाले अता फरमाता रहे। ख़ास तौर पर जामिया के कैनेडा के जो पढ़े हुए मुरबियान हैं, उन्होंने बहुत से वाक़यात लिखे हैं इनके के साथ, किस तरह वो तरबियत करते थे, किस तरह उन्होंने तबलीग करना सिखाया, किस तरह अखलाक सिखाए, किस तरह दीन सिखाया। बहरहाल उन्होंने बहुत फैज़ पाया उन मुरबियान ने। तो ये सिर्फ उनको याद रखना चाहिए कि सिर्फ वाक़यात याद रखने के लिए, बयान करने के लिए ना हों, बल्कि इन मुरबियान को भी इन चीज़ों का अमली नमूना बनना चाहिए। अल्लाह ताला इनको भी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदु व नस्तईनु व नस्तगफिरु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر